নমস্কার, আপনারা দেখছেন রাইজিস্ট নিউজ, আমি সঙ্গে রয়েছি শ্বেতা। সংবাদপত্রের যে ভূমিকা, সেই সংবাদপত্রের ভূমিকার দিকে যদি আমরা একটু চোখ রাখি, কি জানতে পারি আমরা? দেশ বিদেশের নানান খবর একেবারে চোখের সামনে আমাদের চলে আসে। কে নিয়ে আসে? সংবাদপত্র। সেই সুদূর কাল থেকেই কিন্তু এইভাবে কিন্তু আমরা বিভিন্ন জায়গার খবরাখবর কিন্তু জানতে পারছি, কিন্তু যুগ বদলেছে। যুগের সাথে তাল মিলিয়ে এই সংবাদের মাধ্যমেরও কিন্তু গুরুত্ব, কিংবা আমরা যদি বলি চেহারা বা চিত্র, সেটাও কিন্তু একটু একটু করে বদলেছে। সেটা ঠিক কি? সেটা হলো যে সংবাদপত্র আমরা লিখিত আকারে কাগজের মধ্যে পড়তাম, সেই সংবাদপত্রের চেহারা বদলে তার পরবর্তী সময়ে যেটা এলো সেটা হলো টিভি চ্যানেলের মাধ্যমে, এবং তার আগে আমরা রেডিওতেও খবর শুনতাম। বর্তমান যে ডিজিটাল যুগ, সেই যুগে দাঁড়িয়ে সংবাদ যে মাধ্যম তার চিত্র সম্পূর্ণ বদলে গেছে, অর্থাৎ আধুনিক থেকে আধুনিকতর হয়ে উঠেছে, ডিজিটাল মাধ্যম হয়ে উঠেছে এই সংবাদ, একেবারে হাতের মুঠোয় চলে এসেছে সংবাদ। বিভিন্ন জায়গার খবরাখবর খুব কম সময়ের মধ্যে আমরা একেবারে হাতের মুঠোয় পেয়ে যাই, সৌজন্যে মুঠো ফোন। এইভাবে কিন্তু বিগত বহু বছর ধরে এই যে খবর বা সংবাদ, তার চেহারা একটু একটু করে বদলে এসেছে। সংবাদ পরিবেশন করা হয় বিভিন্নভাবেই, কিন্তু এই সংবাদ পরিবেশন করার ধরন বা সংবাদ পরিবেশন কিভাবে করতে হবে সেটা ঠিক আমরা কতটুকুই জানি। তার জন্য কিন্তু আমাদের তার একেবারে বেসিক যে নিড, সেই সংবাদ পরিবেশন করার যে ধারণাটা ঠিক কিরকম হওয়া উচিত, সেই বিষয়গুলো কিন্তু যারা সংবাদ পরিবেশন করেন তাদের নখ দর্পণে থাকা উচিত। সেই সংবাদটা ঠিক কিরকম ভাবে লিখতে হবে, আর যেটা সবচাইতে বড় কথা, সংবাদ মাধ্যমকে কিন্তু বলা হয় গণতন্ত্রের চতুর্থ স্তম্ভ। এই গণতন্ত্রের চতুর্থ স্তম্ভের সঠিক দিশা কি হওয়া উচিত, সঠিক কাজ কি হওয়া উচিত এবং সঠিক লক্ষ্য কি হওয়া উচিত, আমরা যদি একেবারে মূল ধারণাটা দেখি তাহলে আমরা বুঝতে পারব যে সংবাদ পরিবেশন করা বা সংবাদ মাধ্যমের যে দায়িত্ব, সেই দায়িত্ব হওয়া উচিত একেবারে নিউট্রাল, অর্থাৎ সংবাদকে রং চড়িয়ে নয়, সংবাদকে সত্য হিসেবেই পরিবেশন করা, যাতে সাধারণ মানুষের কাছে খুব সহজেই সংবাদের যে বার্তা সেটা পৌঁছানো সম্ভব হয়। এই সংবাদ পরিবেশন করার যে ধরন সেটা যুগের সঙ্গে তাল মিলিয়ে অনেকটাই বদলে গেছে, এবং সবচাইতে বড় কথা, এই সংবাদ পরিবেশন করার জন্য কিন্তু বিভিন্ন ধরনের পড়াশোনা আমাদের দেশে কিন্তু ইতিমধ্যেই শুরু হয়ে গেছে, যার মধ্যে রয়েছে আমাদের ভারতবর্ষে এশিয়ার মধ্যে সবচাইতে বড় এবং ভারতের মধ্যেও সবচাইতে বড়, এশিয়ার মধ্যে প্রথম, সর্বপ্রথম বলা যেতে পারে সেই বিশ্ববিদ্যালয়, তাও মিডিয়ার আন্ডারে, অর্থাৎ সেই বিশ্ববিদ্যালয়ের নাম মাখনলাল চতুর্বেদী ন্যাশনাল ইউনিভার্সিটি অব জার্নালিজম অ্যান্ড কমিউনিকেশন, যেটা ভোপালে অবস্থিত। অর্থাৎ সংবাদ পরিবেশন করতে গেলে সংবাদ পরিবেশন করার আগে তার বিষয়ে জানার জন্যই কিন্তু এই ধরনের পড়াশোনা। আজকে আমরা এই সংবাদপত্রের গুরুত্ব বা সংবাদ মাধ্যমে কি দায়িত্ব হওয়া উচিত বা সংবাদ পরিবেশন করতে গেলে কি ধরনের ধারণা থাকা উচিত, এই বিষয়গুলি নিয়ে কিন্তু আজকে আমরা আলোচনা করব। আজকে এই মুহূর্তে আমার সঙ্গে স্টুডিওতে রয়েছেন মাখনলাল চতুর্বেদী ন্যাশনাল ইউনিভার্সিটি অব জার্নালিজম অ্যান্ড কমিউনিকেশনের ভাইস চ্যান্সেলর প্রফেসর কে জি সুরেশ। নমস্কার, স্বাগত হ্যায় আপকা রাইজেস্ট নিউজ। নমস্কার। মে পহলে জো সওয়াল আপসে পুছনা চাহুঙ্গি, ইয়ে জো এথিক্স অফ জার্নালিজম হাম কহতে হ্যায়, বহুত সারে নিউজ চ্যানেলস হ্যায়, ওয়েব মিডিয়াজ হ্যায়, বহুত কুছ হ্যায় অভি মিডিয়া মে, তো ইসমে এথিক্স অফ জার্নালিজম কা ইম্পর্টেন্স ক্যা হ্যায়? বহুত আচ্ছা সওয়াল হ্যায় আপকা, আর আজকে সময় মে জব বহুত সারে সওয়াল
खड़े किए जा रहे हैं, मीडिया पर ही खड़े किए जा रहे हैं, तो एथिक्स क्या है यह समझना बहुत आवश्यक है। देखिए जर्नलिज्म जो गुड जर्नलिज्म है उसका जो सिद्धांत ही एथिकल है। फॉर एग्जाम्पल हमारे हमें जो सिखाया जाता है या हम सिखाते हैं वो है कि एक्यूरेसी रखना है जी। एक्यूरेसी रखना है मतलब चीजों को बड़ा चढ़ा के नहीं बताना है, जो जैसा है वैसे बताना है। तो ये एथिक्स है, इसको बड़ा चढ़ा के बताने में समाज में जो है दिक्कतें पैदा होती हैं। अब कोई हिंसा की घटना हुई और आपने मृत्यु होने वालों की मरने वालों की संख्या आपने बढ़ा के बता दिया तो उससे जो है समाज में असर पड़ता है। महामारी हुई कोविड, उसमें अगर आपने मरने वालों की संख्या बढ़ा के बता दिया या कुछ भी चीज को अतिशयोक्ति में दिखा दिया तो समाज के अंदर एक भय बैठ जाता है। आतंकवाद का घटना होता है तो आपने इस तरीके से बढ़ा चढ़ा के दिखा दिया तो समाज के अंदर आतंक फैलता है और आतंकवादी अपने लक्ष्य में कामयाब हो जाता है। दूसरा है कि निष्पक्षता, इम्पार्शियलिटी, न्यूट्रैलिटी, आपको कोई भी एक साइड नहीं बल्कि एक मुद्दे के सभी पक्षों को आपके पाठक और दर्शक के सामने रखना है। आपको बताना है कि ये विषय है, इसमें ये पार्टी का ये सोचना है, ये पार्टी का ये सोचना है। हमारी भारत की जनता जो है बहुत परिपक्व है, मैच्योर है, वो अपना फैसला खुद कर सकती है, लेकिन हमको बताना है तथ्य, तथ्य यानी कि फैक्ट्स, हमको फैक्ट्स बताना है और वो फैसला करेंगे कि क्या सही है गलत है। दिक्कत तब होता है जब हम न्यूज के साथ हम अपने व्यूज को मिक्स करते हैं। न्यूज और व्यूज को मिक्स नहीं करना चाहिए, व्यूज के लिए अलग सेक्शन है, डिबेट है, डिस्कशन है। अभी आप मुझसे बात कर रहे हैं ये न्यूज नहीं है, ये आप मुझसे मेरा व्यूज मांग रहे हैं। हो सकता है दूसरा पत्रकार का, दूसरा वाइस चांसलर का अलग व्यू हो, लेकिन न्यूज क्या है वो इम्पार्शियल होना चाहिए। न्यूज को, न्यूज इज सेक्रेट, उसमें कोई मिलावट नहीं होना चाहिए। ये एथिक्स है। एथिक्स ये है कि मैं किसी के प्रभाव में आकर, किसी के ताकत के प्रभाव में, किसी के धन के प्रभाव में आकर मैं अपने खबरों को, गलत खबर मैं लोगों तक नहीं पहुंचाऊं, यानी कि उसमें मिर्च मसाला लगा के उसको सनसनी बना के मैं प्रस्तुत नहीं करूं। यह बहुत जरूरी है। क्यों? क्योंकि आज धनबल और बाहुबल, इन सबके माध्यम से आज प्रभाव डालने का प्रयास हमेशा से रहा है पत्रकारों के ऊपर। तो पत्रकार अगर उससे प्रभावित हो गया तो वो समाज को गुमराह करेगा, गलत रास्ता दिखाएगा। तो इसलिए एथिक्स बहुत जरूरी है कि हम कुछ सिद्धांत, हर पेशे का एक सिद्धांत होता है, वकील के पेशे का भी होता है, डॉक्टर का पेशे का भी होता है, लेकिन मीडिया का इसलिए जरूरी है क्योंकि मीडिया चौथा स्तंभ है। मीडिया कोई व्यापार नहीं है, मीडिया एक सेवा है, और चौथे स्तंभ के नाते आम जनता को हमारे ऊपर बहुत विश्वास है। जिस दिन हम समझौता करेंगे इन सिद्धांतों के साथ, इन नैतिक मूल्यों के साथ, उस दिन आम जनता का हम पर से विश्वास उठ जाएगा जी। इसलिए उस विश्वास को बनाए रखने के लिए, लोकतंत्र को मजबूत करने के लिए एथिक्स की आवश्यकता है जी। जरूर। जो दूसरा चीज मैं आपसे जानना चाहूंगी कि ये जो आपने एथिक्स ऑफ जर्नलिज्म के बारे में कहा कि ये होना चाहिए एकदम निरपेक्ष, ये होना चाहिए, लेकिन अभी इन दिनों हम देख रहे हैं कि मीडिया में बहुत कुछ चल रहा है, तो ये जो आपने कहा कि एथिक्स ऑफ जर्नलिज्म जो है उसका इम्प्लीमेंटेशन कितना हो रहा है अभी? देखिए मैं ये नहीं कहूंगा कि आज मीडिया में बिल्कुल एथिक्स नहीं है जी। मीडिया में एथिक्स है, लेकिन मीडिया का व्यापारीकरण हो गया है, कमर्शियलाइजेशन हो गया है, जिसके चलते मीडिया भी एक बिजनेस की तरह देखा जाने लगा है कि हमको इसमें मुनाफा कमाना है। जब मुनाफा या प्रॉफिट जब आपका ऑब्जेक्टिव बन जाता है तो सर्विस टू द सोसाइटी बिकम्स सेकेंडरी। मुझे इस चैनल में पैसा बनाना है, तब आदमी यानी कि मालिक या जो भी चला रहा हो वो उसको समझौता करने लगता है।
देखिए पैसा आवश्यक है, किस लिए? लोगों का सैलरी देना है, आपका जो प्रॉपर्टी है उसको मेंटेन करना है, उतना ठीक है। लेकिन अगर मैं मीडिया को एक माध्यम बनाऊं अपने बिजनेस को आगे, अपने दूसरे बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए, या मैंने मीडिया को एक मुखौटा बना रखा है कि अपने गलत कामों को ढकने के लिए मैंने एक मीडिया हाउस चला दिया, तो वो अनएथिकल है जी। इसलिए ये बहुत आवश्यक है कि एक तो कमर्शियलाइजेशन हो गया है, दूसरा एक पोलराइजेशन हो गया है। पोलराइजेशन का मतलब है अगर मैं आपको एक दल को या एक नेता को पसंद नहीं करता हूं तो मैं, वो अच्छा भी काम करेगा तो मैं उसके बारे में बुरा लिखूंगा। यानी कि 400 लोगों का एक ऑडिटोरियम है लेकिन 4 सीट खाली है, मैं मेरा कैमरा का फोकस उन 4 सीट में मैं फोकस करूंगा और ये बताऊंगा कि ये प्रोग्राम फ्लॉप है, जबकि वहां 360 सीट भरा हुआ है, 396 सीट भरा हुआ है लेकिन 4 सीट खाली है, मेरा कैमरा का फोकस 4 सीट में गया है। तो मैं एजेंडा ड्रिवन पत्रकारिता कर रहा हूं, यानी कि मेरा एक एजेंडा है, मैं अपने विरोधियों को या किसी को मैं पसंद नहीं करता, कोई विचारधारा को पसंद नहीं करता, तो मैं उसको नेगेटिवली दिखा रहा हूं। और दूसरा है कि कोई भी पॉजिटिव चीज को नहीं दिखाता हूं। अगर आपका, आप जिसे पसंद नहीं करते वो अच्छा भी काम कर रहा है, तब भी आप उसका अच्छाई के बारे में नहीं बोलेंगे, आप उसमें भी फॉल्ट फाइंडिंग करेंगे, गलत जो है आप ढूंढने की कोशिश करेंगे। ये नेगेटिविटी समाज के लिए अच्छा नहीं है। मीडिया का काम कोई सत्ता पक्ष या विपक्ष का काम नहीं है, मीडिया का एक ही पक्ष है, वो है जनपक्ष। यानी कि आम आवाम, आम जनता, उनके हित में अगर सरकार अच्छा काम कर रही है तो आप अच्छा लिखिए, अगर बुरा काम कर रही है तो बुरा बोलिए। लेकिन अच्छा भी करे तब भी बुरा बोलना, या बुरा करे तो भी अच्छा बोलना, ये जो पोलराइजेशन हुआ है ये मीडिया के लिए बहुत घातक है, उसके विश्वसनीयता के लिए घातक है जी। तो इसलिए एक तो व्यापारीकरण और दूसरा जो पोलराइजेशन हुआ है, इन दोनों के वजह से मीडिया के जो नैतिक मूल्य है उसमें ह्रास हुआ है और जिसके चलते मीडिया की विश्वसनीयता कम हो रही है जी। आपने ये जो पोलराइजेशन के बारे में कहा, अभी हम ज्यादातर लोग सोशल मीडिया में एक्टिव रहते हैं, तो सोशल मीडिया में बहुत सारे न्यूज़ हम पढ़ लेते हैं, तो सोशल मीडिया में कोई भी न्यूज बहुत मतलब स्पीडली ये फैल जाता है, ये हम बोल सकते हैं, जैसे कि पॉजिटिव न्यूज भी और नेगेटिव न्यूज भी। तो इससे ये जो आपने कहा है कि जर्नलिज्म का जो एथिक्स है उसमें कितना प्रभाव हो रहा है इस वजह से? बिल्कुल, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। देखिए सोशल मीडिया के आने के बाद क्या हुआ है कि जो फिल्ट्रेशन प्रोसेस है वो खत्म हो गया है। हम अभी अखबार में अगर हम काम कर रहे हैं तो एक रिपोर्टर फील्ड में जाकर रिपोर्ट करेगा, उसके बाद फाइल करेगा, उस स्टोरी को डेस्क चेक करेगा, टीवी चैनल में भी डेस्क में जाता है, एडिटिंग होता है, उसके बाद वो न्यूज चलाया जाता है। सोशल मीडिया में क्या हुआ है कि अब सीधे सीधे हम उठा के चलाने लग गए हैं जी। अब सीधे सीधे चलाने में हम उसमें चेकिंग नहीं कर रहे हैं, फिल्ट्रेशन नहीं कर रहे हैं कि वो सही खबर है या नहीं है, जो चला दिया हमने उसको मान के चला दिया कि ये सही है। इससे बहुत नुकसान हो रहा है। और क्या है कि जब फैक्ट चेकिंग नहीं होता है उसको हम लोग फैला देते हैं, क्या है टेक्नोलॉजी इतना फास्ट है, हजारों लोग उसको पसंद करते हैं, हजारों लोग उसको नापसंद करते हैं, तो वो फैल जाता है। कभी कभी उसके वजह से हिंसात्मक घटनाएं होती है, वायलेंस होता है सोसाइटी में, हेट्रेड होता है सोसाइटी में। ये जो हेट और वायलेंस जो है ये समाज को बांध देता है। इसलिए ये बहुत जरूरी है कि हम कोई भी खबर को फास्ट, जरूरी फास्ट ठीक है मैं समझ सकता हूं, टीआरपी का रेस है, ब्रेकिंग न्यूज का रेस है, लेकिन अगर हम तथ्यों को, तथ्यों के साथ अगर हम तोड़ मरोड़ करेंगे, उसको हम मैनिपुलेट करेंगे, तो उससे सोसाइटी को नुकसान होगा। इस बात को हमें याद रखने की जरूरत है।
जी हमने अभी देखा है कि बहुत पहले से न्यूज़पेपर चल रहा था, उसके बाद रेडियो में आया, उसके बाद टीवी में आया, अभी तो एकदम सेलफोन में आ चुका है। तो बहुत डिजिटलाइजेशन हो गया है मीडिया में। तो अभी जो न्यूज़ेस है ये वेब मीडिया या फिर प्रिंट मीडिया जो भी हम कहे उसमें बेसिक डिफरेंस कहाँ पे है ये न्यूज़ चलाने के लिए? देखिए वैसे तो न्यूज़ एक समान है, प्लेटफॉर्म अलग है। एक प्रिंट का प्लेटफॉर्म है, एक इलेक्ट्रॉनिक का है, एक डिजिटल का है जी। लेकिन डिजिटल अभी ऑनलाइन, अभी आपका टेलीविजन प्रोग्राम है, अभी आपने एक बुलेटिन चला दिया, आप अगले, अगर समझ लो कोई गलती उसमें चली गई, आप उसको अगले बुलेटिन में आप उसको सुधार सकते हैं जी। वो किसी के पास नहीं गया, वो लोगों ने देखा गया। डिजिटल में आपने कुछ डाल दिया, बाद में पता चलता है गलत है, उसको आपने विड्रॉ कर लिया। लेकिन प्रिंट में एक बार चला गया तो छप गया जी। वो फिर दूसरे लोगों के पास चला गया, वो हमेशा का रिकॉर्ड हो गया, वो तीर कमान से निकल गया है। देन इट इज वेरी डिफिकल्ट टू रिकॉल, उसको आप वापस नहीं ले सकते हैं। तो इसलिए बहुत सोच समझ के खबरों को चलाना पड़ता है, ये सबसे बड़ा डिफरेंस है जी। टेलीविजन में पूरा फोकस जो है वो आपका विजुअल्स पर है, प्रिंट में विजुअल पर नहीं है, प्रिंट में खबर पे फोकस है। टेलीविजन में अगर आप सिर्फ खबर पढ़ेंगे सुबह से शाम और कोई विजुअल नहीं दिखाएंगे तो फिर कोई नहीं देखेगा, लोग विजुअल देखना चाहते हैं, ये बड़ा बेसिक डिफरेंस है। रेडियो में आप दिखा नहीं सकते हैं लेकिन आपका भाषा इस तरह होना चाहिए कि जो सुन रहा है उसके सामने वो विजुअल क्रिएट होना चाहिए। ये रेडियो की खूबसूरत, अभी रनिंग कमेंट्री चल रहा है क्रिकेट का, आप टीवी में तो कमेंट्री लाइव दिखा सकते हैं लेकिन रेडियो का कमेंट्री सुन के उसके अंदर जोश हो जाना चाहिए, क्योंकि वो विजुअलाइज करता है जो व्यूअर, जो लिसनर जो है। और डिजिटल, डिजिटल में लोग ब्रेकिंग चाहते हैं जी, जल्दी से जल्दी खबरों को सुनना चाहते हैं, जल्दी से जल्दी ट्विटर के माध्यम से पता करना चाहते हैं, सोशल मीडिया के माध्यम से पता करना चाहते हैं, और उसमें स्पेस का कोई कंस्ट्रेंट नहीं है। आपका न्यूज़पेपर में एक कॉलम होगा, इतना सा होगा, लेकिन डिजिटल में जितना मर्जी आप स्पेस ले सकते हैं, उसको बहुत स्पेस में भी कर सकते हैं और ट्विटर जैसे 240 वर्ड्स में भी आप उसको चला सकते हैं जी। तो ये सब बेसिक डिफरेंसेस है जी। तो अगर एक अच्छा पत्रकार हो तो एक पत्रकार में, अच्छे पत्रकार में क्या क्या गुण होना चाहिए? मैं समझता हूं कि पत्रकार में सबसे बड़ा गुण होना चाहिए कि उसके अंदर अध्ययनशीलता होना चाहिए, यानी कि ही शुड बी ए वोरेशियस रीडर। उसको सब कुछ अध्ययन करना है, निरंतर अपने आप को अपडेट करना है कि देश दुनिया समाज में क्या हो रहा है, उसको लगातार अपने आप को अपडेट करते रहना चाहिए, उसका जनरल नॉलेज का बेस बड़ा होना चाहिए जी। दूसरा, उसका भाषा में पकड़ अच्छी होनी चाहिए, कोई भी भाषा हो, हिंदी हो, अंग्रेजी हो, बांग्ला हो, तमिल हो, पंजाबी हो, जिस भाषा में वो काम कर रहा है उस भाषा के नुआंसेस को उसको समझना चाहिए, क्योंकि भाषा लोगों के दिल तक उतरती है। भारत में पत्रकारिता का भविष्य भाषा ही पत्रकारिता है, तो भाषा बहुत इंपॉर्टेंट है। और सबसे इंपॉर्टेंट है कि उस पत्रकार को समाज के प्रति संवेदनशील होना चाहिए, यानी कि ही और शी शुड बी सेंसिटिव टू द सोसाइटी, ही और शी शुड बी ए सेंसिटिव ह्यूमन बीइंग। उसको आम आदमी का दर्द उसको महसूस होना चाहिए, नहीं तो वो फिर अपना एयर कंडीशनड रूम में बैठ के पत्रकारिता करेगा तो काम नहीं चलेगा, उसको जमीन पर उतरना होगा, सर्दी गर्मी बारिश उसको लोगों के बीच में जाना पड़ेगा, ग्राउंड रिपोर्टिंग करना होगा कि जमीन पे क्या हो रहा है, उसको ऑनलाइन देख के रिपोर्टिंग नहीं करना है, उसको जमीन में जाके पता करना है कि आम आदमी के साथ क्या हो रहा है और उसको उसे रिपोर्ट करना है, तभी जाके उसकी पत्रकारिता सार्थक होगी जी। आपने ये जो कहा कि जो एक अच्छे पत्रकार में जो गुण होना चाहिए वो लोग संवेदनशील होना चाहिए, उस पर ही और एक सवाल मैं आपसे जानना चाहूंगी कि हम देखते हैं ऐसे बहुत सारे पत्रकार हैं जो लोग खुद से तो बड़े संगठन हैं लेकिन वो पत्रकारों के सुविधाओं के वजह वो लोग एजेंडा चलाते हैं, कुछ कुछ ऐसे भी है, और उन लोगों को ये प्रेस क्लब हो या फिर कहीं और जगह पे
उन लोगों को आसानी से एक पद भी मिल जाता है, तो इसको लेकर आप क्या कहेंगे? नहीं देखिए, मैं समझता हूं कि सहूलियत अगर उनको कोई प्रदान करता है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो समझौता करके नहीं जी। मीडिया के सिद्धांतों से समझौता करके नहीं करना चाहिए, क्योंकि प्रेस में हम अपने फायदे के लिए नहीं आए, समाज को फायदा दिलाने के लिए आए हैं। इस बात को हमको भूलना नहीं चाहिए। अगर हमारे पर्सनल इंटरेस्ट को बढ़ाने के लिए हम मीडिया का काम कर रहे हैं तो उससे बड़ा पाप, उससे बड़ा अन्याय आम जनता के साथ कोई नहीं होगा, क्योंकि आम जनता का चौथे स्तंभ पर जो विश्वास है। हाँ, हमें कंफर्टेबल लाइफ चाहते हैं, कोई गलत बात नहीं है, हम भी इस देश के नागरिक हैं। हमको मीडिया वालों को सफर करना है ऑल थ्रू देयर लाइफ, ये कोई कहीं लिखा नहीं है, लेकिन आपका जो कंफर्ट है इट शुड नॉट बी एट द कॉस्ट ऑफ समबडी एल्स। कोई गरीब के इश्यू के समझौता करके आपको कंफर्ट में नहीं आना है, इस बात को ध्यान रखना है। जी, अगर हम यहां से थोड़ा हटके देखें कि आप एक बड़े विश्वविद्यालय के वाइस चांसलर हैं, जैसे ये जो विश्वविद्यालय है वो भारत में सबसे बड़ा और एशिया में पहली मीडिया का यूनिवर्सिटी है, तो आप स्टूडेंट्स को या फिर जो लोग नए नए जर्नलिज्म में आना चाहते हैं या फिर आए हैं, उन लोगों से क्या वार्ता देंगे? मैं तो यही कहूंगा कि देखिए, 17 जुलाई तक अभी भी हमारा एडमिशंस ओपन है। हमारा यूनिवर्सिटी एशिया का पहला और इंडिया का लार्जेस्ट यूनिवर्सिटी है। हमारे चार परिसर हैं, चार कैंपसेस हैं, भोपाल में, रीवा में, खंडवा में, दतिया में, और हमारे 1600 स्टडी सेंटर्स हैं। मीडिया में जितना कोर्सेस हम ऑफर करते हैं वो कोई और नहीं और ऑफर करता है। इंडिया टुडे के टॉप 10 में हमें काउंट किया जाता है। हमने पहली बार देश में नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के अंतर्गत 4 ईयर यूजी कोर्सेस, अंडर ग्रेजुएट कोर्सेस को हमने शुरू किया है। 8 कोर्सेस हमने शुरू किया है। हमारे यहां से 30 से ऊपर पिछले साल यूजीसी जेआरएफ निकले हैं। हमारे यूनिवर्सिटी के बहुत सारे अचीवमेंट है। हमारे पिछले साल का एडमिशन 1,03,000 था, और हमारे यहां मीडिया के हर आयाम को, प्रिंट से लेकर इलेक्ट्रॉनिक से लेकर न्यू मीडिया टेक्नोलॉजी तक हम सिखाया जाता है। हमारा मल्टी डिसिप्लिनरी यूनिवर्सिटी है। कंप्यूटर साइंसेस भी हम सिखाते हैं, लाइब्रेरी साइंस भी हम सिखाते हैं, और मैनेजमेंट भी हम सिखाते हैं। और अभी भी 17 जुलाई लास्ट डेट फॉर एप्लीकेशन है, उनको आना चाहिए। अगर आपको मीडिया में, कंप्यूटर साइंस में, लाइब्रेरी साइंस में, मैनेजमेंट में अपना करियर बनाना है तो मध्य भारत में, सेंट्रल इंडिया में, झीलों की नगरी खूबसूरत भोपाल में वो आ सकते हैं, दे शुड अप्लाई। ये मेरा पहला है। दूसरा, मैं इतना कहूंगा कि मीडिया में आना है तो आप संघर्ष के लिए तैयार होना चाहिए। मीडिया का ग्लैमर देखकर मत आना। मीडिया में हर व्यक्ति एंकर नहीं बनता है, मीडिया में हर व्यक्ति रिपोर्टर नहीं बनता है। बहुत अच्छा काम डेस्क में भी होता है, बहुत अच्छा काम रिसर्च में भी होता है। मीडिया डेस्क और रिसर्च के बगैर चल नहीं सकता है, असाइनमेंट के बगैर चल नहीं सकता है। तो इसलिए बहुत सारा, मेजॉरिटी ऑफ द वर्क इज बियॉन्ड रिपोर्टिंग एंड एंकरिंग। इसलिए आप सिर्फ ग्लैमर देख के मत आइए कि सब एंकर बनेंगे। पूरे देश में मुश्किल से कुछ 100 एंकर्स होंगे, लेकिन पूरे देश में जो है लाखों मीडिया कर्मी हैं। मीडिया में बहुत सारे डायमेंशंस हैं। एडवर्टाइजिंग भी मीडिया में आता है, पब्लिक रिलेशन भी मीडिया में आता है, फिल्म मेकिंग भी मीडिया में आता है। ऐसे मीडिया से बहुत सारे आयाम हैं, जिससे मीडिया रिसर्च भी है। मीडिया में आगे चलकर आप यूजीसी नेट क्लियर करके आप एकेडमिक्स में भी आ सकते हैं, आप पीएचडी भी कर सकते हैं, और मीडिया में इस तरीके से आपको इंडियन इंफॉर्मेशन सर्विस जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट का सिविल सर्विस का भी अपॉर्चुनिटीज है। स्टेट में भी इंफॉर्मेशन सर्विस, इंफॉर्मेशन एंड पब्लिक रिलेशन डिपार्टमेंट होता है, जैसे आपके स्टेट में इंफॉर्मेशन एंड कल्चरल अफेयर्स डिपार्टमेंट है। इस तरह बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज मीडिया में हैं। लोग अपना पीआर एजेंसी शुरू कर सकते हैं, आप अपना इवेंट मैनेजमेंट शुरू कर सकते हैं। तो मीडिया सिर्फ एंकरिंग और रिपोर्टिंग नहीं होता है। मीडिया एक बहुत बड़ी दुनिया है जहां बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज है। आइए उसका लाभ उठाएं और ज्वाइन करिए एशिया के पहले और देश के सबसे बड़े मीडिया विश्वविद्यालय में।
यहाँ से थोड़ा मैं आपसे जो जानना चाहूंगी, आप इतने बड़ी यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर है, तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा मीडिया में, अगर हमसे थोड़ा शेयर करें? मैं खुद मीडिया में, मेरा लगभग 35 इयर्स हो गए मीडिया में। आई स्टार्टेड एज ए सब एडिटर ट्रेनी विद द प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया, इंडिया का सबसे बड़े जो न्यूज एजेंसी है, उसमें मैंने पीटीआई में एज ए सब एडिटर ट्रेनी शुरू किया था। और मैं आगे चलकर मैंने जी में काम किया, एशिया नेट न्यूज नेटवर्क में काम किया, और फाइनली मीडिया में मैं दूरदर्शन न्यूज का एडिटर बना, हेड बना, और वहां से फिर मैं इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मास कम्युनिकेशन, जो देश का सर्वश्रेष्ठ मीडिया संस्थान है, उसका मैं डायरेक्टर जनरल बना। और उसके बाद मैंने स्कूल ऑफ मॉडर्न मीडिया, यूनिवर्सिटी ऑफ पेट्रोलियम एंड एनर्जी स्टडीज, उसमें जो स्कूल ऑफ मॉडर्न मीडिया का मैं फाउंडर डीन बना। और उसके बाद सितंबर टू इयर्स बैक, सितंबर 2020 में मेरा सिलेक्शन हुआ एज वाइस चांसलर ऑफ दिस यूनिवर्सिटी। तो मेरा मीडिया का यात्रा में, मैंने मीडिया में अपने काम के साथ साथ पढ़ाने का भी मुझे बहुत शौक था, और मैंने कभी नहीं सोचा था कि वो आगे चल के जो है वो मेरा पार्ट टाइम में, फ्री टाइम में मैं पढ़ाने जाता था स्टूडेंट्स को, अपने जॉब के साथ एक्स्ट्रा इनकम भी मिलता था और अच्छा लगता था। लेकिन आगे चल के मैं देश के सबसे बड़े दो इंस्टीट्यूशन, मीडिया इंस्टीट्यूशन का हेड बनूंगा, मैंने भी कभी प्लान नहीं किया था। ये मैं, ईश्वर ने मुझे ये दिया उसके लिए, और बाकी मैंने अपनी तरफ से बहुत मेहनत किया। और मैं समझता हूं कि आपको कोई गॉडफादर होना जरूरी नहीं है, आपका हार्डवर्क, आपका सिंसियरिटी, आपका फोकस्ड अप्रोच अगर आपका हो तो आप अपने सपनों को साकार कर सकते हैं। जी जरूर, हम इस विषय के चर्चे पे एकदम अंत तक आ पहुंचे हैं। तो लास्ट में जो सवाल मैं आपसे जानना चाहूंगी, ये जो मीडिया है, मीडिया का फ्यूचर इंडिया या फिर अगर हम वर्ल्ड में भी देखें तो क्या होगा? मीडिया का फ्यूचर डिजिटल है। आगे चल के कोई भी प्लेटफॉर्म, उसका मतलब प्रिंट खत्म नहीं हो रहा है, उसका मतलब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, रेडियो टेलीविजन खत्म नहीं हो रहा है, इसका रूप बदल जाएगा। जी, लोग आज एक कागज के टुकड़े से लेकर एक स्मार्टफोन में आ गए हैं, स्मार्टफोन में वो मीडिया देखना चाहते हैं। गरीब से गरीब से लेकर अमीर से अमीर तक जो है वो प्लेटफॉर्म में देखते हैं। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी, आपके चैनल भी लोग पसंद करेंगे स्मार्टफोन में देखना आने वाले दिनों में, सोशल मीडिया में देखना पसंद करेंगे। और सेकेंड, भाषा, भारतीय भाषाएं, इनमें भविष्य है। अब लोग सिर्फ अंग्रेजी से प्रभावित न होने वाले नहीं है, जो लोकल लैंग्वेज और जो लोकल डायलेक्ट्स है उसमें डाइवर्सिफिकेशन चाहेंगे। कंटेंट अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए लोगों को जो देखना है, कस्टमाइज्ड कंटेंट फ्यूचर होगा, यानी कि आप जो देखना चाहते हैं वो आपको देखने को मिलेगा। जो लोग उसको दिखा सकते हैं उनको ज्यादा लोग देखेंगे। अटेंशन स्पैन्स हैव कम डाउन फ्रॉम सेवरल मिनट्स टू फ्यू सेकेंड्स। उस फ्यू सेकेंड्स के अंदर आप व्यूअर का अटेंशन को कैप्चर कर पाते हैं तो आप कामयाब हैं। जहां तक स्टूडेंट्स का सवाल है, स्टूडेंट वो स्टूडेंट जो मल्टीटास्किंग कर सकता है, जो प्रिंट में भी लिख सकता है, जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में बोल सकता है और डिजिटल में फास्ट होकर काम कर सकता है, सोशल मीडिया को इफेक्टिवली यूज कर सकता है, जो मल्टी डायमेंशनल है वो आगे जाके सक्सेसफुल होगा। यूनिडायमेंशनल लोगों का समय खत्म हो गया है। यू हैव टू बी अ मल्टी टास्कर। आप मल्टी टास्कर हो तो आपका भविष्य उज्जवल है। जी जरूर, लास्ट में और एक विषय में आपसे जानना चाहूंगी, ये जो अभी सबसे ज्यादा बात जो चल रहा है कि कोई भी चीज हो उसमें कमर्शियलाइजेशन होना जरूरी है, तो ये कमर्शियलाइजेशन का इम्पैक्ट मीडिया के ऊपर कितना है? देखिए, कमर्शियल होना कोई गलत बात नहीं है, क्योंकि आपको सर्वाइव करना है। आपको सैलरी नहीं मिलेगा तो आप भी यहां काम नहीं करेंगे, है ना? तो वो तो जरूरी है। ये इक्विपमेंट को मेंटेन करना है, इस बिल्डिंग का किराया देना है, उसके लिए तो आपको बनाना है। लेकिन प्रॉफिट जब एक ऑब्जेक्टिव हो जाता है, एकमात्र ऑब्जेक्टिव हो जाता है, तब दिक्कत होता है। मैं चाहता हूं कि
हम लोग बड़े इंडस्ट्री का स्पॉन्सरशिप पर डिपेंड होने के बजाय या एडवर्टाइजर्स का पर डिपेंड होने के बजाय अगर हम सर्कुलेशन पर हम फोकस करेंगे, व्यूअर का कॉन्ट्रीब्यूशन पर, व्यूअर शुड स्टार्ट सपोर्टिंग द इंडिपेंडेंट मीडिया। हम नेटफ्लिक्स के लिए, अमेजन प्राइम के लिए, Z5 के लिए हम लोग बहुत सारा पैसा हर महीने खर्च करते हैं क्योंकि हमको अच्छा एंटरटेनमेंट चाहिए। इसी तरह अच्छा न्यूज चाहिए, इंडिपेंडेंट न्यूज चाहिए, तो आपको उस पर भी खर्च करना पड़ेगा। कंज्यूमर शुड लर्न टू पे फॉर इंडिपेंडेंट न्यूज। मुझे अभी भी मुझे इंडिपेंडेंट न्यूज चाहिए लेकिन मैं सिर्फ 2 रुपए देने के लिए तैयार हूं अखबार के लिए, तब आपको नहीं मिलेगा क्योंकि उसको ये छापने का खर्चा उसका 30 रुपए है या 28 रुपए, जिससे भी लेगा वो एडवर्टाइजर से लेगा, वफादारी उधर ही करेगा, आपकी तरफ नहीं करेगा। तो अगर आप चाहते हैं कि मीडिया आपकी बात करें तो आपको उस पर खर्च करना पड़ेगा। ये जो आपने कहा कि कमर्शियलाइजेशन भी जरूरी है, लेकिन कहीं ना कहीं मीडिया के वो जो न्यूजेस जो है, असल न्यूज जो है, उसके दबाव में आ जाता है कमर्शियलाइजेशन की वजह से। हाँ, क्या लगता है आपको? नहीं, मैं बिल्कुल आपसे सहमत हूं। मैंने कहा ना, अगर वो हमारे सिद्धांतों के साथ समझौता कर देता है तब तो फिर वो बहुत घातक है, बहुत डेंजरस है, बहुत फेटल है सोसाइटी के लिए। लेकिन अगर मैं इतना ही, इसीलिए मैंने कहा प्रॉफिट नहीं, सस्टेनेबिलिटी मॉडल होना चाहिए। प्रॉफिट मॉडल पर मीडिया आ जाता है कि मुझे पैसा कमाना है जी। तो ये दिस शुड नॉट बी ट्रीटेड एज अनदर इंडस्ट्री। ये एक वेंचर नहीं होना चाहिए कि मुझे पैसा बनाने के लिए चलो मीडिया। मीडिया समाज को सेवा करने के लिए, लेकिन सस्टेनेबिलिटी मॉडल, खर्चा निकल जाए वो जायज है, लेकिन उसको जो है हम उसमें से पैसा बनाएंगे, हम लोगों को ब्लैकमेल करेंगे, हम लोगों को प्रमोट करेंगे, गलत लोगों को प्रमोट करेंगे, पैसा लेंगे और गलत चीजों को दिखाएंगे, पेड न्यूज करेंगे, तो ये सब होगा तो मीडिया का क्रेडिबिलिटी खत्म हो जाएगा। जी जरूर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। और ये जो एथिक्स ऑफ जर्नलिज्म का जो विषय आपने चर्चा किया है, उस बारे में बहुत कुछ हमने जाना है आज, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। মিডিয়া বা সংবাদ মাধ্যম, এই সংবাদ মাধ্যমকেই কিন্তু বলা হয় গণতন্ত্রের চতুর্থ স্তম্ভ। আর এই চতুর্থ স্তম্ভের যে মূল বিষয় সেটা হল সংবাদ মাধ্যমকে হতে হবে নিরপেক্ষ, অর্থাৎ সবার আগে সত্য ঘটনা, কোন ধরনের কোন রং টং চড়িয়ে নয়, একেবারে সত্য ঘটনাটাই কিন্তু সাধারণ মানুষের কাছে, সাধারণ মানুষের ঘরে ঘরে পৌঁছে দিতে হবে। এটাই কিন্তু সংবাদ মাধ্যমের, যেটা আমরা এতক্ষণ আলোচনা করলাম এথিক্স অব জার্নালিজম, সেটাই কিন্তু হওয়া উচিত। আপাতত এই পর্যন্তই, দেখতে থাকুন রাইজেস নিউজ।